तो हेलो फ्रेंड्स, तो आज इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि आप अपने कार्टून वीडियो, अपने आप एनिमेशन वीडियो के लिए साउंड इफेक्ट आप कहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, आपको कहाँ पे मिलेगा साउंड इफेक्ट। तो चलिए फ्रेंड्स, मैं आपको बताता हूँ। इससे पहले फ्रेंड्स, अगर आप वीडियो बनाए चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो सबसे पहले फ्रेंड्स, आपको यहाँ पे अपने फ़ोन के अंदर विजन एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना है, क्योंकि इसी में हमको मिलेगा वो साउंड इफेक्ट, और इसे आप काफ़ी अच्छा वीडियो एडिटिंग कर सकते हैं। तो मैं चाहूँगा कि आप अपने किसी भी कार्टून वीडियो एनिमेशन वीडियो की एडिटिंग इसी विजन एप्लीकेशन की मदद से करें, क्योंकि इसमें आपको साउंड इफेक्ट भी मिल जाता है। तो चलिए मैं कुछ आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ कहाँ से आपको मिलेगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरा कोई नॉर्मल वीडियो ले लिया है। यहाँ पे एक वीडियो मैंने यहाँ पे ले लिया है। तो आपको साउंड इफेक्ट यहाँ पे कहाँ मिलेगा, यहाँ पे ऊपर आपको यहाँ पे शो कर रहा होगा ये ऑडियो का। यहाँ पे आपको चले जाना है, इस साइड में आपको देखने को मिलेगा ये इफेक्ट, यहाँ पे आपको जाना है। इसके बाद यहाँ पे ये जो जितने यहाँ पे आ रहे हैं, ये सब आपको साउंड इफेक्ट यहाँ पे मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स, मैं आपको इसको एक एक करके यहाँ पे सुना देता हूँ। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको हर तरह का इफेक्ट मिल जाएगा, और इसको आप यूज़ कर सकते हैं अपने किसी भी वीडियो के अंदर। इसको सिंपल कुछ नहीं करना है, यहाँ से आप क्लिक कर देंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को कर लीजिएगा सब्सक्राइब। मिलते हैं अगले वीडियो में।